दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं उषा का वाटर हीटर। हाँ दोस्तों, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। तो चलिए इस बॉक्स को हम ओपन कर लेते हैं और इसके अंदर ये देखिए दिख रहा है उषा का वाटर हीटर। पैकिंग तो काफ़ी अच्छी की गई है फ्लिपकार्ट की तरफ से। तो चलिए इसको बॉक्स से निकाल लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या सब आया है। इसका मॉडल नंबर है इमर्शन हीटर IH3810। ये देखिए इसमें कलर कौन सा है, क्या यही कलर है? चलिए इस खोलने के बाद ही पता चलेगा। ये देखिए कुछ फीचर्स दिया गया है जो प्लास्टिक के लिए कंफर्टेबल है। कॉपर लेजर हीटिंग दिया गया है इसमें और 1.5 मीटर का तार दिया गया है इसमें लॉन्ग। यहाँ पे देखिए पीछे में कुछ डिटेल्स दिया गया है इसके बारे में। ये देखिए मॉडल नंबर IH3810 है। तो चलिए इसको फटाफट से ओपन कर लेते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या सब मिला है हमको। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इस तरह के वीडियो हम और भी बना सकें, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से ही हमें सपोर्ट मिलता है दोस्तों। तो देखिए बॉक्स ओपन कर लिए, अब इसके अंदर ये देखिए निकालते हैं। तो ये देखिए अब निकाल रहे हैं। देखिए दोस्तों सेम टू सेम कलर दिया हुआ है, जो बॉक्स में कलर है सेम वैसा ही बिल्कुल कलर है। कलर में कोई भी डिफरेंट नहीं है, कोई इसी प्रकार का अलग नहीं है, सेम टू सेम दिया हुआ है। अब इसके अंदर देखिए प्लास्टिक पैकिंग है। चलिए इस प्लास्टिक को भी खोल लेते हैं और प्लास्टिक हटा के देखते हैं कि इसके अंदर कैसा दिखता है ये। तो दोस्तों ये देखिए प्लास्टिक से बाहर निकालने के बाद ये कैसा दिखेगा। ये देखिए कुछ इस तरह का दिखता है प्लास्टिक से बाहर निकालने के बाद। ये देखिए वायर दिया हुआ है और पूरा स्टील है, अंदर में कॉपर दिया हुआ होगा जैसा कि इसमें बताया गया है। तो दोस्तों देखिए ये प्रोडक्ट तो अच्छा दिखा हमको। अगर आप भी मंगाना चाहते हैं तो मंगाइए, हमको तो बहुत अच्छा लगा, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आप चाहते हैं कि वाटर टेस्टिंग करके बताएं तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, हम वो भी करके दिखाएंगे। धन्यवाद।